हेलो गाइस, मैं आपके लिए एक बेहतरीन वीडियो लाया जिसके अंदर मेरे पास एक फेविक्विक की डब्बी है फेविकोल की। अगर मैं इस फेविकोल को इस कैंची के ऊपर लगाकर इस आग में जलाऊंगा तो आप इसको गौर से देखिएगा कि ये इसमें कैसे फटाके फूटेंगे। ये देखिए गाइस, इस फेविक्विक में फटाके फूट रहे हैं। अगर आप इसकी आवाज़ को ध्यान से सुने तो देखिए गाइस, और इस फेविक्विक में आग भी लग रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।